क्या आपके दुश्मन भी आपको बहुत ज्यादा परेशान कर रहे हैं? आपके दुश्मनों ने आपका जीना हराम कर रखा है? क्या आपके दुश्मन आपको जीने नहीं दे रहे, चैन से बैठने नहीं दे रहे, चैन से काम नहीं करने दे रहे? ऐसे बहुत से कमेंट्स मेरे पास आए हैं और मुझसे वो गुजारिश कर रहे हैं कि गुरुजी कुछ ऐसा टोटका बताइए जिससे कि हमारे शत्रु का पूरी तरह से सर्वनाश हो जाए, क्योंकि हमारे हर काम में वो अड़चने पैदा कर देते हैं। उन्हें सारी बातों का पता चल जाता है। हम कोई भी काम करने लगते हैं तो पहले उनको पता लग जाता है और इस वजह से हमारा कोई भी काम नहीं बन पाता, सारे कामों में रुकावट आ जाती है। जैसे कि हम कोई दुकान खोलते हैं तो हमारी दुकान के सामने एक नया दुकानदार दुकान आकर के खोल लेगा और हमारे सारे ग्राहक बोले जाता है, तो हम बैठे ही रह जाते हैं, यानी कि हमारी दुकान ही चलना बंद हो जाती है, या फिर हमारी दुकान पर ही टोना टोटका करवा देता है, जिससे कि हमारा धंधा बिजनेस सब खत्म हो जाता है। तो दोस्तों ऐसे दुश्मनों से कैसे बचा जाए, किस तरह से इन दुश्मनों का सर्वनाश किया जाए? दोस्तों, जो दुश्मन होते हैं वह हमारे जीवन में इतनी हाहाकार मचा देते हैं कि हम उनसे पीछा भी नहीं छुड़वा पाते, क्योंकि एक तो दुश्मन इतना ज्यादा बलवान होता है कि हम उससे लड़ नहीं सकते। दूसरा, हम यदि पड़ोस में जा रहे हैं या आसपास जा रहे हैं तो हमारे जो पड़ोसी हैं वो हमारे सबसे ज्यादा बड़े दुश्मन निकलते हैं। कई बार तो पड़ोसी लड़ाई झगड़े कर लेते हैं और आते जाते हमें गाली गलौज करते हैं, हमें सबके सामने नीचा दिखाते हैं, ग्रुपबाजी कर लेते हैं, गुटबाजी में और भी शत्रु हमारे बना देते हैं। इस कारण से जो दूसरे शत्रुओं का गुट है वो भी हमारी तरफ हावी हो जाता है और हमारी जो संपत्ति है उसको भी लूटना चाहता है, क्योंकि दोस्तों इतिहास गवाह है, हमेशा जो बलवान होता है उसने निर्बलों पर अत्याचार करके उसकी प्रॉपर्टी लूटी है। तो दोस्तों, यदि ऐसा आपके साथ भी हो रहा है तो आज का एपिसोड आपका इंतजार कर रहा था और आज का ये वीडियो आपके लिए होने जा रहा है, इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। इन सारे दुश्मनों का नाश का आज मैं टोटका बताने जा रहा हूँ। बहुत ही जबरदस्त टोटका है। ये लकड़ी यदि आप अपने घर पे ले आए और उस लकड़ी का वो टोटका मैंने आपको बताया, वो लकड़ी यदि आपने इस तरह से जला दी तो दोस्तों यकीन मानिए आपका दुश्मन जलकर खाक हो जाएगा, आपका दुश्मन कहीं का भी नहीं रहेगा। दोस्तों, बहुत सारे ऐसे मेरे पास कमेंट आते हैं कि गुरुजी आप जो उपाय बताते हैं उसमें शत्रु का नाम लिखने वाला उपाय बताते हैं। अब मान लीजिए हमें हमारे शत्रु का नाम ही पता नहीं है, वो कोई गुप्त शत्रु हो, तो फिर उस उपाय को कैसे किया जाए? तो दोस्तों, आज का जो उपाय है वो गुप्त शत्रु के लिए भी है और सामने आने वाले शत्रु के लिए भी है। जो आपके सामने आ रहा है उसके लिए भी है और जो गुप्त है उसके लिए भी है, यानी गुप्त शत्रु के लिए भी है, सामने आने वाले शत्रु के लिए भी है। तो अब किस तरह से इस उपाय को किया जाए, किस तरह से इस टोटके को किया जाए, तो पूरा ध्यान रख करके इस टोटके को सुनिएगा। इससे पहले दोस्तों मेरी आपसे गुजारिश है कि यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें। साथ ही में दोस्तों इस वीडियो को लाइक जरूर करें। आप जितने ज्यादा वीडियो को लाइक करेंगे उतना ही ज्यादा आप पर बालाजी की कृपा निश्चित रूप से रहेगी। दोस्तों, वीडियो को लाइक करने से मेरा मतलब यह है कि यदि आप वीडियो को लाइक करते हैं तो आप पर बागेश्वर धाम सरकार बालाजी की कृपा होती है और उसकी कृपा से, उनकी कृपा से आपके जीवन में जो भी शत्रु है उनका भी खात्मा हो जाता है और आपकी हर मनोकामना पूरी होती है। धन संपदा भी पूरी आपके घर में आती है, आपकी नौकरी लग जाती है और आपकी नौकरी में आपको प्रमोशन मिल जाता है। इसलिए इसको वीडियो को लाइक जरूर करें, आपका हर काम बनता चला जाता है। यदि मान लीजिए आप कोई बिजनेस कर रहे हैं, कोई धंधा कर रहे हैं, तो धंधे में भी आप बहुत ज्यादा आगे बढ़ जाते हैं। अब दोस्तों, इस टोटके को करना कैसे है ध्यान से समझिएगा। इस टोटके को आपको कब करना है? तो इस टोटके को या तो आप मंगलवार को करें या शनिवार को करें। दोस्तों, दुश्मन को खत्म करने वाला जो टोटका होता है वो या तो मंगलवार के दिन किया जाता है या शनिवार के दिन किया जाता है। लेकिन यदि आपकी ज्यादा इमरजेंसी, आपको लगता है कि नहीं मेरी तो बहुत ज्यादा इमरजेंसी है तो मैं इसको कब करूं, तो दोस्तों आप इस टोटके को किसी भी दिन कर सकते हैं, इसमें कोई भी बात नहीं है। टोटके को कब करना है? शाम को करना है, शाम के समय यानी रात के समय इस टोटके को करना है। रात के समय जब आप इस टोटके को करेंगे तो आपके जीवन में जो भी बाधाएं आ रही हैं वो सारी खत्म होंगी, सही साथ में आपके शत्रु भी खत्म हो जाएंगे। तो दोस्तों, शनिवार मंगलवार का दिन याद रखिएगा, उस दिन टोटके को करें और यदि आपकी ज्यादा इमरजेंसी किसी भी दिन इस टोटके को करें। अब टोटके को कैसे करना है, क्या क्रिया है और किस तरह से किया जाएगा? दोस्तों देखिए, आपका यदि गुप्त शत्रु है, अब गुप्त शत्रु कौन सा है उसकी पहचान होनी चाहिए हमें। गुप्त शत्रु वो होता है जो कि हमसे मीठा मीठा बोलता है, वो आपको परिवार में मिलेगा। गुप्त शत्रु आपकी जान पहचान का ही होगा। गुप्त शत्रु कभी भी दूसरा नहीं होगा, क्योंकि वो आपके बारे में यदि जानेगा तभी आपका शत्रु बनेगा और वो तभी आपका गुप्त शत्रु कहलाएगा। लेकिन वो आपके परिवार में से होगा, आपकी फैमिली में से होगा या फिर आपका कोई मित्र होगा। मान लीजिए आपके 50 मित्र हैं तो हो सकता है एक तो मित्र आपसे ईर्ष्या करते हो और वो ईर्ष्यावश आपके शत्रु बन जाते हैं, लेकिन आपको पता नहीं लगता कि हमारा शत्रु है। यानी कि आपके साथ बैठेगा, खाएगा, पिएगा, लेकिन वो पीठ पीछे आपके छुरा डोरू ठोकेगा। तो दोस्तों, पीठ पीछे छुरा ठोकने वाले जितने भी दुश्मन होते हैं उन सबका नाश करने के लिए आज यही उपाय मैं आपको बताने जा रहा हूं, क्योंकि गुप्त शत्रु होते हैं।
और ये गुप्त शत्रु बहुत ही खतरनाक होते हैं दोस्तों। हमें सामने वर्ष से वाले सामने जो शत्रु हमसे लड़ने आ रहा है उसकी तो हमें याद रहती है, लेकिन हमें गुप्त शत्रु की याद नहीं रहती कि वो गुप्त शत्रु कब हम पर वार कर दे, कब हम पर किया कराया करवा दे। दोस्तों ऐसे ऐसे केस मैंने देखे। एक एग्जाम्पल के तौर पर आपको केस बताता हूँ, जहां पर एक गुप्त शत्रु था। एक व्यक्ति बहुत ही सज्जन थे, उनका एक गुप्त शत्रु था। अब वो व्यक्ति जो थे उन्होंने अपने घर का काम चलाया था, घर का काम चलाया, उनका घर जो प्लॉट था वो घर में तब्दील हो गया। लेकिन दोस्तों उनका जो गुप्त शत्रु था उनका मित्र ही था, और वो मित्र जो है उस मित्र का पास में ही प्लॉट था, यानी वो दोनों आपस में मित्र थे, पास पास प्लॉट थे। लेकिन उसका जो सज्जन इंसान थे उनका तो मकान बन गया था, क्योंकि उन्होंने मेहनत कर तरह से पैसा कमाया। लेकिन पास में जो प्लॉट था वो उसके मित्र का ही था, लेकिन उसका नहीं बना। तो इस चक्कर में वो ईर्ष्या खा गया, यानी कि उसके मित्र को ईर्ष्या आ गई, उन सज्जन व्यक्ति के मित्र को ईर्ष्या आ गई उन पर, और ईर्ष्यावश होकर के उसने एक तांत्रिक के पास गया। तांत्रिक के पास जाकर के कुछ भस्म या भभूत ऐसी कुछ लाया, और ला करके उसको पानी में उस सज्जन को पिला दी। जैसे ही पिलाई 3 दिन बाद इनको लकवा मार गया। दोस्तों आप यकीन नहीं मानेंगे, उनके जो बीवी बच्चे थे वो अकेले ही कमाने वाले अपने घर में थे, और उनके जो बीवी बच्चे थे, बीवी तो ठीक, वो छोटे बच्चे थे, और वो छोटे बच्चे और बीवी बिल्कुल रोड पे आ गए। क्योंकि दोस्तों कमाने वाला जब नहीं रहता घर में, जब अर्निंग सोर्स नहीं रहता, तो फिर घर का खर्चा कैसे चलेगा, और घर का खर्चा चलाने वाला कोई नहीं था उनके घर में। तब वो जो पड़ोसी था उसने उनके बीवी बच्चों से कहा कि आप ये वाला मकान हमें बेच दें, बहुत सस्ते दामों में बेच दें, और सस्ते दामों में बेच करके यहाँ से चले जाएं, मैं आपको पैसा दे दूंगा। अब दोस्तों बताइए, सस्ते दामों में प्रॉपर्टी हथियाने का कितना ही बढ़िया तरीका उसने सुझाया था। तो दोस्तों ऐसे करते हैं शत्रु, और इन शत्रुओं के चंगुल में हमें बिल्कुल भी नहीं आना चाहिए। आप भी आज से सतर्क हो जाइए यदि आपका भी कोई गुप्त शत्रु है, क्योंकि मेरे इतने केस देखे हैं, सामने से वार करने वाले शत्रु तो कम मिलेंगे, 10% ही मिलेंगे। जो 90% जो शत्रु होते हैं वो गुप्त शत्रु होते हैं, जो कि पीठ पीछे वार करते हैं, और पीठ पीछे वार करने वाले शत्रु हमेशा सफल भी होते हैं। तो इसलिए आप भी सतर्क हो जाइए, और आप भी किसी का लिया दिया मत खाइएगा। मान लीजिए कोई आपका शत्रु, कोई आपका मित्र है, और आपके लिए कुछ लाता है, मिठाई वगैरह लाता है, या कहीं से कुछ भी लाता है, और आपको ऐसा लगता है कि नहीं यार आज तो ये नहीं लाना चाहिए था, या फिर क्यों ही मुझे इतनी चापलूसी मेरे साथ कर रहा है, तो दोस्तों बिल्कुल सतर्क हो जाइए। हो सकता है वो आप से कुछ लोभ लालच या कुछ चाहता हो, और वो आपको कुछ खिला दे। दोस्तों मैंने तो ऐसा भी देखा है कि किसी ने दुकान डाल ली, अभी कोई नई चीज की दुकान डाली, और उसकी दुकान चल बनी, बढ़िया चल रही थी, बढ़िया ग्राहक आ रहे थे, लेकिन किसी ने सामने, उसके ही मिलने वाले ने, रिश्तेदार ने सामने दुकान डाल ली। उसके सामने जब वो की उसी चीज की दुकान डाली तो ग्राहक उसके यहाँ चले गए, क्योंकि वो रेट तोड़ करके सामान बेचने लग गया। मतलब कि बहुत सस्ता बेचता था, ग्राहकों को भड़काता था, इस तरह से वो कार्य करने लग गया। तो अब इस तरीके से कार्य करने के बाद क्या हुआ, उसकी दुकान तो खूब चलने लग गई, और जिन्होंने दुकान डाली थी पहले उनकी दुकान बंद हो गई। तो ये भी दोस्तों शत्रुता का एक परिचायक है, इस तरह से भी शत्रुता की जाती है। तो इन शत्रुओं का नाश करने के लिए दोस्तों आपको एक तगर की लकड़ी लानी पड़ेगी। तगर की लकड़ी का ये उपाय आज मैं बताने जा रहा हूँ। टोटका बहुत ही जबरदस्त टोटका है, और तगर की लकड़ी जो होती है वो इतनी जबरदस्त होती है दोस्तों कि उससे आप किसी भी शत्रु का नाश कर सकते हैं। ये आपको पंसारी की दुकान पे मिल जाती है तगर की लकड़ी। आप जरूर मांगिएगा कि तगर की लकड़ी दे दो, छोटी सी एक लकड़ी आएगी, उस लकड़ी पर आपको शत्रु का नाम लिखना है काले कलर के मार्कर से। आप काला कलर का मार्कर लें, और काले कलर के मार्कर से आप शत्रु का नाम उस पर लिखें, और शत्रु का नाम लिख करके आपको आग की व्यवस्था करनी है अपनी छत पर। दोस्तों ये इस टोटके को छत पर करना है, आप अपने कमरे में नहीं कर सकते, क्योंकि ये जलाने वाला टोटका है, आपको उसको लकड़ी को जलाना पड़ेगा। लेकिन जलाने की क्रिया क्या है वो आगे जाने, और इसको आप छत पे करें। अब छत पे कैसे करें, अंदर नहीं कर सकते, घर के अंदर धुआं नहीं होना चाहिए इस लकड़ी का, घर की छत पर होना चाहिए। यदि घर के बाहर करें सबसे बेस्ट है। मान लीजिए आप घर के बाहर जाकर के किसी पार्क में, गार्डन में इस लकड़ी को जलाते हैं तो सबसे बेस्ट है। तो इस तगर की लकड़ी पर अपने शत्रु का नाम लिख लें। जिसको अपने शत्रु का नाम पता है तो शत्रु का नाम लिख लेगा, जिसको नाम नहीं पता वो केवल मात्र शत्रु लिखेगा, क्योंकि उसके गुप्त शत्रु होंगे। तो वो केवल आप क्या लिखेगा, काले कलर के मार्कर से केवल तगर की लकड़ी पे शत्रु लिख दे, और शत्रु लिख करके वहां पर व्यवस्था करे लकड़ी की और कपूर की। थोड़ा लकड़ी और कपूर डाल करके थोड़ी आग प्रज्वलित करें, और आग में उस लकड़ी को जला दें। दोस्तों ये लकड़ी जब पूरी जल के राख हो जाएगी तो दोस्तों इस लकड़ी की राख को जाकर के आपको गंदे नाले में फेंक देना है। यकीन मानिए दोस्तों, आपका जो शत्रु है वो पूरी तरह से बर्बाद हो जाएगा, पूरी तरह से निस्तानाबूद हो जाएगा। जो भी बड़ के गाल बजा रहा था वो भी, और साथ में आपका गुप्त शत्रु भी। आप खुद देखेंगे कि आपके जो मित्र आते थे मिलने, या फिर आपके कोई रिश्तेदार आते थे, उनको बहुत बड़ी बीमारी हो गई है। अब ये जो बीमारी हुई है ये आपकी वजह से हुई है, क्योंकि वो शत्रु आप पर किया कराया करवा रहा था, तो उसका फल तो आपको मिलना ही था, तो यही फल उसको मिला।
तो दोस्तों ये बहुत ही ज़बरदस्त है, आप इसको जरूर से जरूर इस उपाय को कीजिएगा, इस टोटके को कीजिएगा, आपके जीवन में हमेशा आपको निश्चित रूप से सफलता मिलेगी। तो दोस्तों यकीन मानिए आपका जो टोटका है ये कभी खाली नहीं जाएगा। ये आज का टोटका बहुत ज़बरदस्त है, इसको पूरी शक्ति के साथ और पूरी भक्ति के साथ और पूरे विश्वास के साथ कीजिएगा। मेरा मानना है इस टोटके से आपका 100% काम हो जाएगा, सारे शत्रु का सर्वनाश हो जाएगा। दोस्तों हमारा टेलीग्राम चैनल है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, इसको जरूर ज्वाइन कर लेना, फ्री ऑफ कॉस्ट है, हम 1 भी रुपया चार्ज नहीं करते किसी भी तरह की टोटका या कुछ भी बताने के लिए। तो दोस्तों टेलीग्राम चैनल पर आपको मंत्र भी मिलते हैं और वीडियोस भी मिलते हैं, तो दोस्तों टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम, जय बागेश्वर धाम सरकार, हर हर महादेव।